एक घना जंगल था जिसमें एक बहुत ही पुराना बाज रहता था। उसकी उम्र अब 40 साल हो चुकी थी, लेकिन अब उसके पंख बहुत भारी हो गए थे। नाखून पुराने हो चुके थे और चोंच इतनी तेज नहीं रही जितनी जवानी में थी। इसी वजह से अब उसके लिए शिकार करना मुश्किल हो गया था। वो बहुत बेचैन था, क्योंकि अब या तो वो भूख से मर सकता था या फिर कुछ बड़ा कर सकता था। एक दिन उसने फैसला किया कि अब वो अपनी ज़िंदगी को एक नया मोड़ देगा। लेकिन ये इतना आसान नहीं था। उसके पास सिर्फ दो रास्ते थे, या तो वो हार मानकर ज़िंदगी गुजार दे या फिर एक नए सफ़र की शुरुआत करे। उसने दूसरा रास्ता चुना। उसने एक ऊंचा पहाड़ ढूंढा और वहां जाकर एक अकेला कोना चुना। वहां जाके उसने एक दुख भरी लेकिन ज़रूरी चीज़ शुरू की, अपनी चोंच तोड़ दी। हाँ, उसने अपनी पुरानी और कमज़ोर हो चुकी चोंच को एक पत्थर पर ज़ोर से मारकर तोड़ दिया। दर्द बहुत था, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। कुछ दिन बाद जब नई चोंच उगने लगी, तब उसने अगला कदम उठाया। अब उसने अपने पुराने भारी और कमज़ोर पंख तोड़ने शुरू किए, जो अब शिकार करने के काम नहीं आ रहे थे। ये बहुत तकलीफ़देह था, लेकिन इसके बिना नए पंख नहीं आ सकते थे। उसके बाद उसने अपने नाखून भी गिरा दिए, जो शिकार पकड़ने के काबिल नहीं रहे थे। ये पूरा प्रोसेस 150 दिन तक चला। ये 5 महीने तक का दुख और तकलीफ का सफ़र था। लेकिन इसके बाद उस बाज के नए पंख, नए नाखून और नई चोंच उग आई। और फिर एक दिन जब सब तैयार हो गया, तो उसने अपने नए पंख फैलाए, हवा को महसूस किया और अपनी ज़िंदगी की सबसे शानदार उड़ान भरी। अब वो वापस शिकार करने के लायक हो चुका था। अब वो वापस एक ताकतवर बाज बन चुका था, जो ज़िंदगी के 30 और साल जी सकता था। अगर ज़िंदगी में सफलता चाहिए तो बदलाव को अपनाना होगा। अगर हम पुरानी आदतों को छोड़ने के लिए तैयार नहीं होंगे, तो हम भी उस बाज की तरह कमज़ोर हो जाएंगे। ज़िंदगी एक सफ़र है जिसमें नए चैलेंजेस आते रहेंगे, लेकिन सिर्फ वही लोग जीतेंगे जो अपनी सोच, अपने तरीके और अपनी आदतों को नए दौर के हिसाब से बदल सकते हैं। तो सोचिए, क्या आप तैयार हैं अपनी पुरानी आदतों को छोड़ने के लिए? क्या आप नए सफ़र के लिए तैयार हैं? अगर हाँ, तो आज ही अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा कदम उठाइए और नए पंख के साथ अपनी सबसे ऊंची उड़ान भरिए। अगर बदलाव से डरते रहोगे तो ज़िंदगी वहीं अटक जाएगी, लेकिन अगर हिम्मत करोगे तो नई उड़ान भरोगे।